सो गाइस, कल मैंने आप लोगों के लिए इस ग्लैमर किट को अनबॉक्स किया था, जिसमें हमें मिली थी ये डोम्स की मेटालिक ट्रेवल किट, और आज इसे भी मैं आपको अनबॉक्स करके दिखा रही हूँ। और गाइस, आप देख सकते हो कि ये देखने में बिल्कुल डॉक्यूमेंट चेन बैग जैसी है। इसमें आपको मिलती है 10 कलर शेड्स ऑफ मेटालिक पेन्स और एक ही स्पाइरल स्केच पैड, जिसमें आपको ऑलमोस्ट 20 to 25 शीट्स दी गई है। गाइस, आप देख सकते हो कि इस किट को कुछ इस तरह से बनाया गया है कि इस किट को आप इजिली कहीं भी कैरी कर सकते हो। अब अगर बात करें डोम्स के मेटालिक ब्रश पेन्स की, तो इनकी क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी होती है। मैंने इनको पहले भी काफी बार यूज किया हुआ है और चलने में ये काफी स्मूथ होते हैं। गाइस, इस किट का प्राइस 1000 रुपीज है और मुझे किट काफी अच्छी लगी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको ये ट्रैवल किट कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।